छोटा बादल जो बारिश से डरता था। एक बार की बात है, नीले आसमान में बहुत ऊपर एक नन्हा सा रुई जैसा बादल रहता था। उसका नाम था पिप्पो। दूसरे सभी बादल छोटे बड़े, गोल गोल, पतले लंबे, खुशी खुशी बारिश बरसाते थे। वे खुद को फुलाते, गहरे स्लेटी हो जाते और फिर झमझम बारिश की बूंदें बरसने लगतीं, फूलों को पानी पिलातीं, नदियों को भरतीं और तालाबों में बत्तखों के लिए कीचड़ भरे गड्ढे बनातीं। पर पिप्पो बिल्कुल अलग था। पिप्पो को बारिश करने से बहुत डर लगता था। जैसे ही बादल गरजते, पिप्पो सबसे ऊंचे बादल के पीछे छिप जाता। जब हवा सबको इकट्ठा करके तूफान बनाती, तो पिप्पो जितनी तेजी से हो सकता था, भाग जाता। मैं तो बहुत छोटा हूँ, पिप्पो अपने आप से फुसफुसाता। अगर मैं बारिश कर दूंगा तो शायद हमेशा के लिए गायब हो जाऊंगा। एक बहुत गर्मी की गर्मियों में नीचे की धरती बहुत प्यासी हो गई। घास भूरी और खुरकुरी हो गई, फूल झुककर उदास हो गए। मेंढक भी गाना भूल गए क्योंकि उनका तालाब लगभग सूख चुका था। ऊपर से पिप्पो सब कुछ देख रहा था। एक छोटी सी लड़की थी जिसका नाम लीला था। वह एक टीले पर बैठी आसमान की ओर देख रही थी और उसकी आंखें नम थीं। कृपया बारिश भेज दो, वह धीरे से बोली। मेरा सूरजमुखी मरने वाला है। पिप्पो के रुई जैसे किनारे कांप उठे। वह मदद करना चाहता था, पर अभी भी डर रहा था। रात को चांद माँ ने पिप्पो को एक तारे के पीछे छिपे देख लिया। अरे नन्हे बादल, तुम उदास क्यों हो? चांद माँ ने चांदी जैसी आवाज में पूछा। मैं फूलों और लीला की मदद करना चाहता हूँ, पिप्पो बोला, पर मुझे डर है कि बारिश करते ही मैं हमेशा के लिए खत्म हो जाऊंगा। चांद माँ ने प्यार से मुस्कुराकर कहा, हर बादल बारिश करता है पिप्पो, और हर बादल वापस लौट आता है। बारिश तो हमारा धरती से प्यार बांटने का तरीका है। जब तुम खाली हो जाओगे तो नीला आसमान और गर्म धूप तुम्हें फिर से भर देंगे। ये आसमान का वादा है। पिप्पो ने सारी रात सोचा। सुबह हुई तो पिप्पो ने हिम्मत जुटाई। उसने खुद को खूब फुलाया, गहरी स्लेटी हो गया और फिर झमाक झम झम पिप्पो की पहली बारिश शुरू हो गई। फूलों ने सिर उठाया, घास फिर से हरी हो गई। लीला ने हंसते हुए आसमान की ओर हाथ हिलाया और पिप्पो, बारिश के बाद वो सचमुच हल्का हो गया था। लेकिन अचानक सूरज निकला, आसमान नीला हुआ और गर्म किरणें पिप्पो को फिर से भरने लगीं। कुछ ही पलों में वो फिर से रुई जैसा चमकता दमकता बादल बन गया। तब पिप्पो ने सबसे बड़ी मुस्कान के साथ कहा, बारिश तो बहुत मजेदार चीज है, अब मैं कभी नहीं डरूंगा। और तब से पिप्पो सबसे खुश बादल बन गया, जो हर प्यासे फूल, हर उदास बच्ची और हर सूखी जमीन के लिए बारिश लाता है। खुशी खुशी बारिश बरसाता है और फिर वापस आकर दोबारा भर जाता है, हमेशा हमेशा। तुम भी पिप्पो जैसा बहादुर बनना है, ठीक है ना? पानी, बादल, प्यार।